दोस्तों, क्या आप भी सोते समय खर्राटे लेते हैं? क्या आप जानते हैं कि खर्राटे लेने से कौन सी जानलेवा बीमारी का खतरा बढ़ सकता है? दोस्तों, सोते समय खर्राटे लेना आम बात है। अगर आप प्रतिदिन खर्राटे लेते हैं या फिर खर्राटे लेते समय आपकी नाक बहुत तेज से आवाज़ करती है तो आप बिल्कुल भी स्वस्थ नहीं हैं। ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है। दोस्तों, वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा, सब कुछ विस्तार से बताएंगे क्योंकि ये मामला आपकी सेहत का है। दोस्तों, वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। दोस्तों, ये जानकर आपको बड़ी हैरानी होगी कि खर्राटे लेने के कारण हर चौथा व्यक्ति स्लीप एपनिया से पीड़ित हो सकता है। दोस्तों, हमारे देश में 120 मिलियन से अधिक लोग ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनीमिया से पीड़ित हैं। दोस्तों, खर्राटे लेने से हाइपरटेंशन, शुगर, हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक का खतरा कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप सही समय पर इलाज नहीं करवाते हैं तो ये आपके शरीर के लिए, आपके लिए बहुत ही जानलेवा बीमारी का कारण बन सकता है। दोस्तों, जो लोग लंबे समय तक खर्राटे लेते हैं उनमें ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे होने का खतरा बढ़ जाता है। ये समस्या 83% पुरुषों और 71% महिलाओं में काफ़ी आम होता है। दोस्तों, कभी कभार आने वाले खर्राटे आमतौर पर चिंता का कारण नहीं होते। हालांकि लंबे समय तक खर्राटे लेने से स्ट्रोक और दिल का खतरा जैसी कुछ समस्याएं आपके स्वास्थ्य के लिए बढ़ सकती हैं, आपके लिए बहुत परेशानी खड़ी कर सकती है। दोस्तों, शायद आपको पता ही होगा कि नींद की कमी का दुष्प्रभाव पूरे शरीर पर पड़ता है। सबसे पहले जो चीज़ होती है वो आपका स्वास्थ्य, मधुमेह, रक्तचाप और हृदय रोग। दोस्तों, ये समस्या बढ़ती जाती है और अंत में मरीज को ब्रेन स्ट्रोक हो जाता है। दोस्तों, बहुत ज़्यादा वजन होने से, जिनका वजन बहुत अधिक होता है उन लोगों को खर्राटे की समस्या बहुत ज़्यादा होने की संभावना होती है। दोस्तों, यदि आपका बच्चा टॉन्सिल से पीड़ित है तो हो सकता है उसे खर्राटे की समस्या भी हो सकती है। इसलिए टॉन्सिल अगर आपके बच्चे को है तो आप उसका तुरंत इलाज करवाएं। दोस्तों, साइनस के मरीजों में भी खर्राटे लेने की समस्या बहुत अधिक होने की संभावना होती है। दोस्तों, अगर आप भी खर्राटे लेते हैं तो आप अपने खर्राटों को बंद करने के लिए, कंट्रोल में करने के लिए इन कामों को कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यदि आपका वजन अधिक है तो आप अपने वजन को कम करें। वजन कम होने से ये समस्या अपने आप कम हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप कसरत नहीं करते हैं तो आप कसरत करना शुरू कर दें क्योंकि कसरत करने से खर्राटों को कम करने में मदद मिल सकती है। मुंह और गले के व्यायाम, दोस्तों, जिन्हें ओरोफिंजियल मांसपेशी वर्कआउट के रूप में जाना जाता है, स्लीप एपनीमिया में सुधार कर सकते हैं और खर्राटे को कम कर सकते हैं। ये व्यायाम जीभ की मांसपेशियों को मजबूत भी बनाते हैं। दोस्तों, गर्दन का व्यायाम करें। गर्दन, गले, जीभ या मुंह के मांसपेशियां रुकावट पैदा करती हैं और खर्राटों को बढ़ा देती हैं। यह वर्कआउट इन मांसपेशियों को टोन करता है और खर्राटों की समस्याओं को बहुत कम करता है। दोस्तों, ये मामला आपके सेहत का है, इसलिए आप इन बातों को छोटी बिल्कुल ना समझें और समय से पहले आप इन चीज़ों को ठीक कर लें, वरना आपके लिए बहुत बड़ी परेशानी खड़ी हो सकती है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के पास, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर। और चैनल को सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें।